পাইপিং ওয়েল্ডিং ট্রেনিং সেন্টারের পক্ষ থেকে সকলকে জানাচ্ছি আন্তরিক শুভেচ্ছা এবং অভিনন্দন তো আজকে আমাদের ট্রেনিং সেন্টারে আমাদের এক স্টুডেন্টকে আমরা এন্ট্রিভিউ নেব হিন্দি ভাষায় এখন আমরা অ্যাকচুয়াল ভাবে একটা পাইপ ফিটের ইন্টারভিউ কেমন হয় সেটা আপনাদের একটা ডেমো দেবে আপনার নাম কে হয় মেয়েরা নাম মোহাম্মদ ফরহাদ आप पहले किधर काम किया पहले मैं बांग्लादेश में काम किया बांग्लादेश कौन सा प्रोजेक्ट बांग्लादेश रोधपुर न्यूक्लियर पावर प्लांट में काम किया दो साल दो साल बहुत पाइप फिटर में काम करने के लिए कौन सा टूल्स सबसे ज्यादा जरूरत पड़ता है सबसे ज्यादा ये जो है मेजरमेंट टेप उसके बाद ये एंगल ग्राइंडर स्पीड लेवल राइट एंगल बढ़िया हाँ। है बहुत सारे टूल्स जरूरत पड़ते हैं। उसके उसके अंदर सबसे ज्यादा यही चीज हम लोग को ज्यादा काम अच्छा इसका नाम क्या है इसका नाम है, दिक्स, दिक्स। दिक्स, है। अच्छा आपको तो मालूम है।, है इसमें कितना एल्बो है चार एल्बो है चार एल्बो है साइज क्या है साइज जो है।, है दो इंच एल्बो है दो इंच एल्बो है अच्छा इसमें ये वाला क्या है ये इक्वल टी कैसे पता चला ए, ये जो साइड है दोनों साइड सेम है इक्वल है इक्वल है बढ़िया है बढ़िया पर इसमें ये जो है ये क्या है नाम है स्पेक्टिकल ब्लाइंड स्पेक्टिकल ब्लाइंड ये ये जो स्पेक्टिकल ब्लाइंड है इसका ऑपरेट ओपन है या क्लोज है इसका ऑपरेट क्लोज है कैसे पता चला ये इधर लिखे लिखे देखा वेरी गुड और इसका टाइल कौन सा साइड में जाएगा साउथ साइड में जाएगा साउथ साइड में जाएगा बहुत अच्छा है ये जो पाइपिंग का फिटिंग से, है इसके बारे में मालूम है, है मालूम है अच्छा इसका नाम क्या है रेड्यूसर कौन सा रेड्यूसर कॉन्सेंट्रिक रेड्यूसर रेड्यूसर कितना क्वालिटी का होता है दो क्वालिटी का होता है क्या क्या है कॉन्सेंट्रिक रेड्यूसर एंड रेड्यूसर बहुत अच्छा है P कितना क्वालिटी का होता है ये दो क्वालिटी का होता है क्या क्या है

ভালোভাবে এনটিভি দিয়ে যাতে তারা কাজ করতে পারে তাদের ভবিষ্যৎ ভালো করার জন্য আমরা স সর্বদাই চেষ্টা করি ভালোভাবে সব দিক থেকে আপনার সন্তানকে বিদেশে পাঠানোর আগে অবশ্যই যে কোনো ভালো একটা ট্রেনিং সেন্টার থেকে ট্রেনিং দিয়ে তারপর বিদেশে পাঠান যাতে করে সে সকল প্রকার সমস্যা সমাধান করে ভালো একটা জব করতে পারে এবং ভালোভাবে টাকা ইনকাম করতে পারে